Hello friends, welcome to my channel All About Solar Sun, the soul of all energy. This is my first video of 2020, so I wish you a very happy new year to all of you. May this new year bring freshness and more beauty in your life. I have started my YouTube journey in the last year, 2019, so it's almost a year gone and we have gained almost 400 subscribers. So I'm very happy with that, and in this upcoming year I hope I can upload more quality content about solar energy. Let's go to our today's topic. So today we are going to discuss about the orientation and system design part of PVsyst software. In our last episode I discussed up to the project settings part, so before wasting any time, let's go to my screen. After the saving your project, you will go to the variant. So what is this variant? Agar aap PVsyst mein different module aur inverter ke saath generation ko check karna chahte ho, to uske liye variant bahut kaam aata hai, kyunki agar aapke paas different kind of aap combinations ke saath dekhna chahte ho ki kaun sa module aur kaun sa inverter lene se mera generation maximum ho sakta hai, to uske liye aap kya kar sakte ho. Jaise यहाँ पे मैंने पिछला दो वेरिएंट बना चुका हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको वेरिएंट का एक नाम दे देता हूँ. तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएंट का नाम दे दिया. सो द नेक्स्ट स्टेप इज द ओरिएंटेशन. नाउ ओरिएंटेशन में जो मेन दो चीजें हैं, पहला चीज है टिल्ट एंगल एंड द वन इज एजीमथ एंगल. तो टिल्ट एंगल और एजीमथ एंगल चूज करने से पहले हमें जो क्या करना है कि फील्ड टाइप चूज करना है. अब ये फील्ड टाइप का मतलब क्या है, जैसे सोलर के केस में देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्ट्रक्चर अवेलेबल इन द मार्केट. सपोज अ फिक्स टिल्ट स्ट्रक्चर, मतलब आप स्ट्रक्चर को फिक्स रख रहे हो, देयर इज नो मूवमेंट इन द स्ट्रक्चर, एंड देयर इज सम काइंड ऑफ स्ट्रक्चर कॉल्ड ड्यूअल एक्सिस स्ट्रक्चर. दैट मींस आप दोनों एक्सिस पे ही चेंज कर रहे हो, एक्स एंड वाई, ड्यूअल एक्सिस स्ट्रक्चर. जैसे हम यहाँ पे अगर एग्जाम्पल में जाए, फिक्स टिल्ट प्लेन जैसे जो नॉर्मल है, अगर आप कोई भी रूफटॉप के लिए डिजाइन कर रहे हो, आपके पास सेम ओरिएंटेशन है, तो आप फिक्स टिल्ट चूज कर रहे हो. अब आते हैं द सेकेंड वन, वेरी वाइटल वन, सेवरल ओरिएंटेशन. सेवरल ओरिएंटेशन का मतलब ये होता है कि जैसे आप एक प्रॉपर साइट का डिजाइन कर रहे हो और वहां पे आपके पास टोटल चार बिल्डिंग है. अब चारों बिल्डिंग सेम ओरिएंटेशन पे नहीं है. जैसे बिल्डिंग ए साउथ से 20 डिग्री अजीमथ पे, बिल्डिंग बी साउथ से 5 डिग्री अजीमथ पे, बिल्डिंग सी 10 डिग्री अजीमथ पे. तो ऐसे करके डिफरेंट काइंड ऑफ ओरिएंटेशन जहाँ पे अजीमथ एंगल अलग अलग है, तो उस केस में आपको सेवरल ओरिएंटेशन चूज करना है. कीप इट इन माइंड. So here we will talk about the fixed tilt plane. So first we understand the fixed tilt plane. I think after that you can understand all those tilting style. In the left side you can see that there are two main parameters. First one is plane tilt. Plane tilt is the actual tilt angle which you are need to consider during your installation of the project. अब जैसे आपको यहाँ पे optimum tilt angle कैसे मिलेगा, आप यहाँ पे टिल्ट एंगल को एडजस्ट करो. जैसे मैं यहाँ पे टिल्ट एंगल को एडजस्ट कर रहा हूँ, सो यू कैन सी हेयर द लॉस बाय रिस्पेक्ट टू ऑप्टिमम, दिस वैल्यू इज वेरिंग, एंड दिस ग्लोबल ऑन कलेक्टेड प्लेन दिस वैल्यू इज आल्सो वेरिंग. सो हेयर वी आर जस्ट चूजिंग 30 डिग्री टिल्ट, यू कैन सी द लॉस इज 0.2%. सो वी नीड दिस वैल्यू नियर बाई 0%, एंड द ग्लोबल कलेक्टर प्लेन द इरेडियंस कलेक्शन, वी नीड टू गेट द मैक्सिमम इरेडियंस कलेक्शन. एज पर द 27 डिग्री टिल्ट इट इज कमिंग 0%, एंड इट इज 2004. लेट्स गो टू 26, सो इट इज रिमेन सेम. 25 it is also remain same. 24 it's decreasing. So here we can say that the optimum tilt angle for this particular site, if you are putting the plant is in a fixed tilt plane, will be 25 degree. Here in my drawing we consider plane tilt as 20 degree, so here we are considering 20 degree only, and also we are considered in our project the azimuth angle is 0 degree. Now how would you understand that your plane tilt and azimuth angle has been properly given here? Here you can see there is a drawing PVsyst also giving you. The first one, tilt 20 degree, here this red point denotes the top point of the module. So how the module tilted from the horizontal plane, this is basically the tilt angle 20 degree. Now
azimuth angle. Suppose in my projects the azimuth is 5 degree southwest. So I am putting the azimuth is 5 degree. अब अगर मेरा azimuth south east पे है तो मैं क्या करूँगा, इसको minus कर दूँगा. So you can see it is south east direction. Click on yearly radiance yield and then click on plane tilt 20 degree. Now click on OK. Then the vital part comes up. This is the system design tab and this is the screen for system design. It's very important. जैसे कि मैंने जो system पे जिस project के लिए हम यहाँ पे PVsyst run कर रहे हैं, तो उस project पे हमने 74 number of module 325 watt पे का हम लगा सकते हैं यहाँ पे, जो maximum हम यहाँ पे consider किए थे. जहाँ पे हमने tilt angle 20 degree लिया था and building orientation north south पे था और azimuth angle 0 degree था. तो यहाँ पे हम अभी PVsyst पे चले जाते हैं. आप यहाँ पे तीन चीज़ बेसिकली कर सकते हो. नो साइजिंग इसको रहने दो क्योंकि आप कितना मॉड्यूल लगाना है वो आपको पता है. अदरवाइज आप यहाँ पे क्या कर दो, जो कैपेसिटी है आपका प्रोजेक्ट का वो कैपेसिटी डायरेक्ट मेंशन कर दो. सपोज 24.05 किलोवाट है तो उसको यहाँ पे मेंशन कर दो 24.05 किलोवाट. ठीक है, अगर आपके पास पर्टिकुलर एरिया है जो शैडो फ्री एरिया है, यहाँ पे बहुत लोग क्या करते हैं कि जो भी टोटल एरिया है उसको यहाँ पे डाल देते, नहीं, जो शैडो फ्री एरिया है उस चीज़ को अगर आप एरिया में डालते हो तो यहाँ पे एरिया में आप शैडो फ्री एरिया डालो. तो यहाँ पे हम 24.1 ये जो वैल्यू है इसको लेके कंसिडर कर रहे हैं. अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आदानी सोलर का मॉड्यूल ले लिया मैंने, मेरे पास 325 का है पेन फाइल, तो मैंने ऑलरेडी इस पे अपलोड कर दिया था तो मेरे पास 325 का पेन फाइल मैंने ले लिया. इसके बाद आते हैं इन्वर्टर. सो जस्ट चूज द इन्वर्टर मैन्युफैक्चरर एंड देन चूज विच इन्वर्टर यू वॉन्ट टू चूज हियर. सो हियर PVsyst गिव यू अ स्ट्रिंग्स 19x4 which is coming up the 76 number of modules with the 2 MPPT. Now, there is a very important point. I have the excess of 74 number of modules. And here, as per the string, it is coming up 76 number of modules. So, in solar plant designing, जो inverter है, inverter के MPPTs, जो दो अलग-अलग MPPTs हैं, तो MPPTs में you can put the different kind of strings. मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ? एक MPPT ले रहा हूँ, उसमें मैं 18-18 करके दो स्ट्रिंग्स MPPT 1 में हमने इंजेक्ट किया. उसके बाद मैं क्या करूँगा, दूसरा MPPT मेरा खाली है. जैसे इस इन्वर्टर में पर्टिकुलर 20 किलोवाट के इन्वर्टर में अगर मैं यहाँ पे देखूँ, दो MPPT हैं और टोटल 4 इनपुट है. इसका मतलब पर MPPT 2 इनपुट्स है मेरे पास. तो मैंने एक MPPT को तो यूज़ कर लिया, तो इसीलिए मुझे इन्वर्टर नंबर ऑफ इन्वर्टर्स यहाँ पे शो कर रहा है, दैट इज 0.5, क्योंकि मैंने एक MPPT को यूज़ किया है दोनों में से. तो इसका मतलब आपने आधा इन्वर्टर को यूज़ किया है, तो आपको अभी आधा इन्वर्टर यूज़ करना है. तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, जैसे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाएगा एड सावरे कॉपी फ्रॉम PVRA, तो मैं PVRA को कॉपी करके और एक सावरे बना लिया. अब इस सावरे में मैं क्या करूँगा, और एक MPPT लिया, तो यहाँ पे मेरा नंबर ऑफ मॉड्यूल 72 आ रहा है. तो इसको मैं मुझे करना है 74. तो मैं कैसे करूँगा, मैं एक बार देख लूँ यहाँ पे 19 का दो स्ट्रिंग लगा के. 19 का दो स्ट्रिंग लगाने के बाद मेरा जो टोटल नंबर ऑफ मॉड्यूल्स आ रहा है दैट इज़ कमिंग अप 74. तो मुझे 74 ही मैच करना था. तो इसका मतलब, अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ. जब भी आप PVsyst में इन्वर्टर और मॉड्यूल को चूज़ कर लोगे तो PVsyst आपको बता देगा एक स्ट्रिंग में मिनिमम मॉड्यूल क्या लग सकता है और मैक्सिमम क्या लग सकता है. जैसे यहाँ पे देखिए 7 नंबर ऑफ मॉड्यूल मिनिमम लग सकता है एक स्ट्रिंग में और 20 नंबर ऑफ मॉड्यूल मैक्सिमम लग सकता है. ये PVsyst कैसे ये डेटा वैरी करता है, PVsyst ये डेटा वैरी तब करेगा अगर आप टेम्परेचर का वैल्यू चेंज करोगे. लाइक अगर मैं प्रोजेक्ट सेटिंग्स में इस 5 डिग्री वैल्यू को PVsyst डिफॉल्ट वैल्यू लेता हूँ. अब देखिए, जब मैंने प्रोजेक्ट सेटिंग्स में मिनिमम टेम्परेचर का वैल्यू -10 डिग्री किया है तो यहाँ पे जो मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉड्यूल जो मुझे 20 नंबर दिखा रहा था वो हो गया 19. तो इसका मतलब आपको मिनिमम टेम्परेचर वैल्यू को बहुत अच्छे तरीके से कंसीडर करना चाहिए. तो यहाँ पे कुछ अदर पैरामीटर्स के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं. जैसे जो DC-AC रेशियो था यहाँ पे, दैट इज मेंशन इज इन 1.17, दैट मीन्स नियर द ओवरलोडिंग परसेंटेज इज 17%. अब हम पर्टिकुलर MPPT का ओवरलोडिंग परसेंटेज को नहीं कंसिडर करेंगे, टोटल प्लांट का जो ओवरलोडिंग परसेंटेज है हम वो कंसिडर करेंगे.
So how do you get that? So यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो, that is nominal PV power. What is it? It is 24 kilowatt. And our inverter capacity is 20 kilowatt. So what I need to do? 24 divided by 20. So it is coming 1.2. So the overloading percentage is 20%. Here the overload loss, particular इस MPPT में कितना overloading loss जाएगा, जैसे देखिए overload loss का value आ रहा है 0.1 kilowatt hour, that means तो बहुत ही minor है, but इसके चलते आपको generation अच्छा मिलेगा क्योंकि आप 17% overloading पे जा रहे हैं. So during the morning and evening time you will get a extra generation. Here you can see there are VMPs at 20 degree, 23 degree, 60 degree at 5 degree. So अब यहाँ पे अगर कुछ error आता है, suppose करो I am crossing the limit 21, so here you will get a error. This is the error box in PVsyst. इस जगह पे अगर आपका कुछ भी error आता है तो ये red mark से आ जाएगा, red mark या yellow mark से ये एरर आपको शो कर देगा. और एक चीज़ है यहाँ पे आपको मिल सकता है, दैट इज़ द सिस्टम ओवरव्यू. सिस्टम ओवरव्यू में व्हाट आर द स्ट्रिंग्स कनेक्टेड एंड हाउ द एजिमथ एंगल विल बी कंसिडर्ड, मॉड्यूल एरिया क्या है, किस एमपीपीटी में कितना किलोवाट हमने यूज़ किया है, एवरीथिंग यू कैन गेट फ्रॉम दिस सिस्टम ओवरव्यू ऑप्शंस. ओके, नाउ इफ यू जस्ट गोइंग टू अ several orientation conditions. So this is basically the system designing part. You can choose any kind of inverter, any kind of module. But one thing always remember, in solar power plant, you can't use different kind of mix. If you are choosing a module of like 325 watt peak from Adani, always try to use the same watt peak module in throughout the plant. That's it for today. If you have any kind of doubts, please comment below. And don't forget to like and subscribe to my channel, All About Solar Sun, the soul of all energy. Please share it with your friends so that we can educate our friends and family about the renewable energy. So till then, thank you. Goodbye.